देखो मैं पेट्रोल पंप पर काम करता हूँ और यहाँ पर मेरे को 1 महीने से ज्यादा हो गए काम करते हुए और मंथ के एंड में आज मुझे सैलरी मिलने वाली है, इसलिए मैं जल्दी से अपना शिफ्ट निपटा कर बैंक जाने लगता हूँ और जल्दी से बैंक पहुँचकर सारा पैसा बाहर निकाल लेता हूँ, क्योंकि इन पैसों का मैं खरीदूंगा एक गाड़ी। तो मैं सारा पैसा लेकर एक ब्रोकर के पास जाने लगता हूँ, क्योंकि उसने मेरे को एक मस्त बोलेरो दिखाई थी जो की कम दाम में मिल रही है यार। लेकिन जब तक मैं इससे बात करता हूँ तुम लोग लाइक नहीं किए हो तो जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो यार, क्योंकि बिना बोले तुम लोग करते क्यों नहीं। तभी वो ब्रोकर मुझे सेकंड हैंड बोलेरो दिखा देता है और भाई ये गाड़ी तो काफी ज्यादा मस्त है और कंडीशन भी सही है, बस अब इसकी ड्राइविंग टेस्ट करना पड़ेगा। बाकी ये बोलेरो काफी ज्यादा चलने में भी सही लग रहा है ये, इसलिए मैं इसको बाय कर लेता हूँ। बाकी तुम लोग अगर नए हो तो जल्दी से लाइक सब्सक्राइब कर दो यार। तुम्हें कैसा लगा?